والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين وقال تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قابل صد احترام علماء اکرام میرے بھائیوں اور میرے بہنوں جس زمانے میں ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے وہ زمانہ بڑا عجیب تھا ہر طرف فساد ہی فساد تھا ظلمت ہی ظلمت تھی ظلم ہی ظلم تھا اور اس دور کی بہترین نقشہ کشی کی ہے خود رب تعالی نے اپنے کلام پاک میں کہ اللہ فرماتے ہیں زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس لیزیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون اللہ کہتے ہیں ہر طرف فساد تھا بر میں بھی فساد اور بحر میں بھی فساد خشکی میں بھی فساد اور تری میں بھی فساد دیہاتوں میں بھی فساد اور شہروں میں بھی فساد عوام میں بھی فساد اور خواص میں بھی فساد رعایا میں بھی فساد اور بادشاہوں میں بھی فساد عورتوں میں بھی فساد اور مردوں میں بھی فساد اور زندگی کے ہر شعبے میں فساد تھا عقائد میں فساد نظریات میں فساد اعمال میں فساد اخلاق میں فساد معیشت میں معاشرت میں سیاست میں حکومت میں ہر جگہ فساد ہی فساد تھا اور دوسری جگہ اللہ پاک نے یوں فرمایا چوتھے پارے میں وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا اور تم آگ کے گڑے کے کنارے پر تھے اے انسانوں تم آگ کے گڑے کے کنارے پر تھے یوں تصور کیجئے کہ ایک بہت بڑی خندق ہے بہت بڑا گڑا جس میں آگ جلا دی گئی ہے اور اس خندق میں گرنے کی تیاری ایک فرد نے نہیں کی ایک جماعت نے نہیں کی بلکہ سارے کے سارے انسانوں نے اس خندق اور گڑے میں گرنے کی اور چھلانگ لگانے کی تیاری کر رکھی ہے۔ حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ ایسے لگتا تھا کہ کسی ایک فرد نے نہیں سارے عالم انسانی نے خودکشی کا ارادہ کر لیا ہے کہ اب ہمیں زندہ نہیں رہنا، یعنی ان کے انداز زندگی سے ایسا لگتا تھا کہ اب یہ مزید زندہ نہیں رہنا چاہتے اور سارے کے سارے خودکشی کر لینا چاہتے ہیں۔ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ آگ کے گڑے کے کنارے پر تھے، فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا اللہ نے تمہیں اس گڑے میں گرنے سے بچا لیا۔ اور بچانے کا سبب کون بنا؟ ظاہری طور پر ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کی طرف تھوڑا سا اشارہ اس حدیث میں ملتا ہے جس میں اللہ کی نبی نے فرمایا کہ میری مثال اور تمہاری مثال ایسے ہے جیسے کہ آگ جل رہی ہو
और कुछ पतंगे, कुछ परवाने, कुछ कीड़े मकौड़े उस आग में गिरना चाहते हूँ और कोई उनको हटाता हो लेकिन वो हटने के लिए तैयार नहीं है, तो तुम आग के गड़े में छलांग लगाना चाहते हो और मैं तुम्हें बचाने की कोशिश करता हूँ, कमर से पकड़ पकड़ कर मिन्नत समाजत करके कि आग में छलांग ना लगाओ, बच जाओ। तो ये हाल था उस वक्त कि इंसानों ने गोया खुदकुशी का इरादा कर लिया। और मैंने अर्ज किया कि किसी एक मुल्क में नहीं, किसी एक खित्ते में नहीं, सारी दुनिया में। ईरान वालों का भी यही हाल था और रोम वालों का भी यही हाल, चीन वालों का भी यही हाल, यूनान वालों का भी यही हाल और हिंद वालों का भी यही हाल था। और खुद जो अरब थे आप जानते हैं उनके अंदर शायद ही कोई ऐसी मुआशरती और अखलाकी बुराई हो जो ना पाई जाती हो। बाज तबई और फितरी खुसूसियात और औसाफों कमालात भी उनके अंदर थे। शुजात थी, सखावत थी, गैरत थी, लेकिन इन औसाफ और अखलाक का रुख बदला हुआ था। शुजात का रुख बदला हुआ था, सखावत का रुख बदला हुआ था, गैरत का रुख बदला हुआ था, असबियत का रुख बदला हुआ था। और उनके अंदर चोरी आम थी, डाकाजनी आम थी। आपको हैरत होगी कि बड़े बड़े मुआज्जज लोग वो डाकाजनी के कारनामे बड़े फखर से बयान किया करते थे कि मैंने डाका कैसे डाला और कैसे नकब लगाई और कैसे लूट मार की और कैसे सफाई से मैं बचकर वापस आ गया। इस चीज को सरेआम अपने अशआर में बयान किया करते थे। जिना और बदकारी का हाल यह था कि बाज घराने ऐसे होते थे जहां झंडे लगे होते थे, मखसूस किस्म के झंडे, और उन झंडों का लगना इस बात की अलामत होती थी कि यहां जो चाहे वो आकर अपनी जिंसी प्यास बुझा सकता है। बदकारी के अड्डे आम। मुसाफिर सफर पर जाते थे तो उन्हें सफर के दिनों में चंद यौम के लिए औरतें मिल जाती थी खिदमत के लिए भी और शहवानी प्यास बुझाने के लिए भी। बसा औकात एक एक औरत से कई मर्दों का ताल्लुक होता और जब उससे भी बच्चा पैदा हो जाता तो आपको सुनकर शायद हैरत हो कि मुअज्जज़ीन बैठते थे, वो मुअज्जज़ीन, माज़ अल्लाह, मैं उनको मुअज्जज़ नहीं कह रहा हूं, मैं उनको उस वक्त के मुआशरे के इतबार से मुअज्जज़ कह रहा हूं, वहां के सरबर आबुर्दा, वहां के बड़े लोग, वहां के नमाया लोग, आज की जबान में कह सकते हैं वहां के फनकार लोग, वहां के खिलाड़ी लोग, वहां के लीडर लोग, वहां के नौदौलतिये, वहां के सरमायादार, वो बैठते उस औरत के इर्द गिर्द जिसके यहां बच्चा पैदा हो गया और सबका उससे ताल्लुक था। फिर बाज़ोकात तो ऐसा होता कि कोई क़ियाफ़ा शनास ये कह देता कि ये बच्चा फलां का है तो वो बगैर किसी शर्म और हया के उस बच्चे को अपना लेता था। और बाज़ औकात ऐसा भी होता कि वो औरत इशारा कर देती कि ये बच्चा इस सरदार का है, चुनाचे वो उसको इख्तियार कर लेता। जैसे आज के दौर में बिलखुसूस मगरबी दुनिया में और दीन से बेजार दुनिया में
और मादियत की प्रस्तार दुनिया में और फहाशी और उरियानियत में डूबी हुई दुनिया में ऐसा होता है कि गलत ताल्लुकात के नतीजे में बच्चे पैदा होते हैं और उन बच्चों की विलादत पर न मर्द शर्म महसूस करते हैं न औरत शर्म महसूस करती है और अखबारों में और मीडिया में ये खबर शाया होती है कि फलां खिलाड़ी फलां फनकार फलां गुलुकार और फलां बड़े का फलां औरत से नजायज ताल्लुक था और उसके नतीजे में बच्चा नहीं बाज़ औक़ात बच्चे पैदा हो जाते हैं, कई कई बच्चे, क्योंकि निकाह को एक बोझ समझते हैं। निकाह तो बहरहाल एक जिम्मेदारी है जो इस्लाम ने डाली मर्द पर भी और औरत पर भी। उसके कुछ हुकूक होते हैं, मर्द के भी हुकूक और औरत के भी हुकूक, वो अदा करने पड़ते हैं। तो चाहते हैं कि निकाह के बंधन में मुकय्यद होने की बजाय आजादाना जिंदगी गुजारी जाए। मुझे जब गुज़श्ता साल बाहर जाने का इत्तेफाक हुआ जनूबी अफ्रीका में, तो वहां साथियों ने बताया कि यहां के अक्सर लोग वो बगैर शादी और निकाह की जिंदगी गुजारते हैं, दोनों जोड़े जिंदगी गुजार देते हैं बगैर शादी और निकाह किए हुए। कहने लगे कि एक साहब ने, एक मुफ्ती साहब ने मुझे बताया कि हमारे एक जानने वाले गैर मुस्लिम ही होंगे, चार बच्चे पैदा हो गए एक औरत के साथ उनका ताल्लुक, तो मैंने उनसे कहा कि भाई अब तो निकाह कर लो। कहने लगा नहीं, अभी भी मुझे इस औरत पर पूरा भरोसा नहीं है कि ये इस दिवाजी हुकूक अदा कर सकती है, चार बच्चे पैदा हो चुके हैं। यकीन जाने वो जाहिलियत कदीमा थी, ये जाहिलियत जदीदा है, ये उसी जाहिलियत का एक नया एडिशन है, वही कुछ हो रहा है जो उस वक्त होता था। शराब नोशी आम थी, और कितनी आम थी शराब नोशी, बाज़ औक़ात बच्चा पैदा होता था तो उसे गुट्टी में खजूर और शहद की बजाय शराब दी जाती थी। ये ख्याल था कि गुट्टी में शराब दी जाएगी तो ऐसा बच्चा बड़ा बहादुर होगा, और ताजिर सिर्फ उसको कहा जाता था जो शराब बेचता था, ताजिर वो कहलाता था जो शराब बेचता था। गोया कि असल तिजारत तो शराब की तिजारत थी, बाकी चीजों की तिजारत उनकी नजर में तिजारत शुमार नहीं होती थी। शराब बेचने और खरीदने वाले को ताजिर कहा जाता था। ये वो माहौल था जिसमें हमारे आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनकर आए, और जिस माहौल की दुरुस्तगी और जिन इंसानों की तरबियत तालीम और तज़किया की जिम्मेदारी आपके कंधों पर डाली गई। मैं सोच रहा था मुताला करते वक्त कि मैं और आप अगर छोटा सा मोहल्ला ऐसा हो, छोटा सा गांव ऐसा हो जहां इस किस्म के लोग हों, शराब नोश, जानी और बदकार, चोर और डाकू, और फिर अनमड़, जिसे कहते हैं करेला और नीम चढ़ा, हूं भी अनपढ़, अमली अखलाकी मुआशरती बुराइयों में मुबतला, और हैं भी अनपढ़, और हमें कहा जाए कि इस मोहल्ले को ठीक करना है और इस गांव को ठीक करना है, तो आप सोचिए कि हमें यह कितना बड़ा मुश्किल काम महसूस होगा। अल्लाह जानता है वो तो काफिर और मुशरिक थे, आज बाज मुसलमान भाई
इतने सख्त होते हैं, इतने सख्त उनके दिल, इतने सख्त कि अगर हमें कोई कहते कि इसको ठीक करना है तो ऐसे मालूम होगा जैसे पहाड़ उठाने का हुक्म दिया जा रहा है और मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा है कि इस सारे आलम को ठीक करना है। ये हुक्म नहीं था कि मक्का वालों को ठीक करना है या मदीना वालों को ठीक करना है या ताइफ वालों को ठीक करना है, बल्कि हुक्म ये था कि सारे आलम को ठीक करना है। आपको किसी एक कौम के लिए नहीं, किसी एक इलाके के लिए नहीं, किसी एक शहर और बस्ती के लिए नहीं, बल्कि सारे आलम के लिए हिदायत और रहमत बनाकर भेजा गया है। वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ। मैं सबके लिए रसूल बनाकर भेजा गया हूं। मैं उस अल्लाह का रसूल हूं जो रब्बुल आलमीन है, वो रब्बुल आलमीन और मैं रहमतुल लिल आलमीन, वो सारे जहानों का रब और मैं सारे जहानों की रहमत और हिदायत बनाकर भेजा गया हूं। तो आपकी जिम्मेदारी लगाई गई, यही तो वजह थी जब वही नाजिल हुई तो आप कब कपा रहे थे, परेशान थे क्या बनेगा। ढारस दी अल्लाह ने और ढारस दी ज़ौजे मुतहरा हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। कहा जाता है कि हर मर्द की कामयाबी के पीछे किसी न किसी औरत का हाथ होता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जात में बाकमाल थे, लेकिन इसके बावजूद आपने जो तारीख इंसानी में अजीम तरीन कारनामा सर अंजाम दिया, उस कारनामे के अंजाम देने में हजरत खदीजा और हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा जैसी अज़वाज मुतहरात का जो किरदार और हाथ है, कोई कोर चशम और बदनसीब होगा जो उससे इनकार करे, मगर कोई भी खुली आंखों से और गैर मुतअस्सब अकल से सोचने वाला उनके किरदार से इनकार नहीं कर सकता। पहले आपने खुफिया खुफिया दावत दी, अपने करीबियों को समझाया, सबसे पहले तो हजरत खदीजा के सामने ही अपनी दावत को पेश किया। ऐ खदीजा, मेरे कंधों पर नबुव्वत का बोझ डाला गया है, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इकरा वरब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम अल्लम अल इंसान मालम यालम। ये पांच आयात हैं जो इब्तिदा में नाजिल हुई, सबसे पहले हजरत खदीजा के सामने पेश किया और हजरत खदीजा ने बिला चूमो चरा आपकी दावत पर ईमान कबूल कर लिया। कहा जाता है कि बड़े बड़े बाकमाल ऐसे होते हैं कि बाहर के लोग तो उनके कमाल को तस्लीम करते हैं, लेकिन उनकी बीवी उनके कमाल को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं होती, इसलिए कि उसके सामने अपने शौहर की बहुत सारी कमजोरियां भी होती हैं जो दूसरों के सामने नहीं होती। वो वाकया या लतीफा जो कुछ भी है आपने सुना होगा, अल्लाह वाले जिनकी अहलिया हर वक्त उनको ताने ही देती रहती थी कि तू बड़ा अल्लाह वाला बना फिरता है, मैं जानती हूं तुझे, तू कैसा अल्लाह वाला है, ये सब बेवकूफ हैं जो तेरे आगे पीछे फिरते हैं, मैं जानती हूं। उन्होंने कहा इसको किसी तरीके से मुतासिर करना चाहिए। तो कहा जाता है कि एक दिन वो फिजा में उड़ते हुए घर के ऊपर से गुजरे, फिर घर में आए तो बीवी ने कहा तू भी अल्लाह वाला बना फिरता है, अल्लाह वाले तो ऐसे होते हैं जो फिजा में भी उड़ सकते हैं। हजरत ने फौरन कहा वो तो मैं ही था।
उसने कहा इसीलिए टेढ़े टेढ़े उड़ रहे थे। तो कमाल तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं होती, लेकिन कुर्बान जाइए अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर, आपके अखलाक पर और आपकी तहारत पर, आपकी नफासत पर और आपकी जिंदगी पर, कि जो आपके जितना ज्यादा करीब था उसने उतने ही जल्दी ईमान कबूल कर लिया और ईमान कबूल करने में ताखीर नहीं की। अल्लाहु अकबर। दूर के ढोल सुहाने होते हैं, कहा जाता है दूर के ढोल सुहाने। मैं एक हदीस की तरफ इशारा करूंगा। एक हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया क़यामत की निशानियों में से एक निशानी यह भी होगी कि लोग तारीफ करेंगे फलां शहर में, फलां कस्बे में, फलां कबीले में एक बड़ी कद आवर शख्सियत है, बड़ा नेक इंसान है। लेकिन हुजूर ने फरमाया कि करीब से जाकर देखेंगे तो कुछ भी नहीं होगा, ऐसी प्रोपेगंडा। कहते हैं उड़ते नहीं उड़ाए जाते हैं, उड़ते नहीं उड़ाए जाते हैं, प्रोपेगंडे के जोर पर उड़ा दिया जाता है, ऐसे हैं और वैसे हैं। इसलिए करीबी जो होते हैं उनके दिल में कदर नहीं होती। लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जितना करीब था उतने उसने उतनी ही जल्दी ईमान कबूल कर लिया। सबसे पहले तो हजरत खदीजा ने ईमान कबूल किया, जिन्होंने 15 साल साथ गुजारे थे, 15 साल, 25 साल की उम्र थी मेरे आका की और 40 साल की उम्र थी हजरत खदीजा की, 15 साल साथ गुजारे। और जब आपने दावा नबुव्वत किया तो हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला ने फौरन ईमान कबूल कर लिया, देर नहीं लगाई। फिर ईमान कबूल किया उस मुखलिस और राजदान दोस्त ने जिसने बचपन भी देखा था और जवानी भी साथ ही गुजारी थी, यानी सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। और फिर ईमान कबूल किया मुतबन्ना हजरत जैद बिन हारिसा रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुंह बोले बेटे, गुलाम थे, बतौर गुलाम ही तो आपकी खिदमत में पेश किए गए थे बतौर खादिम, और आप आम तौर पर गुलामों को अपने आका से और खादिमों को अपने मालिक से शिकवा रहता है, शिकायत रहती है। मैं अक्सर देखता हूं अगर किसी भी मुलाजिम को जरा छेड़कर देखें तो वो अपने मालिक का शिकवा ही करेगा। और ये गुलाम बनाकर पेश किए गए थे, खादिम थे, और हजूर ने बना लिया बेटा, मुंह बोला बेटा। जैद बिन हारिसा वाहिद सहाबी हैं जिनका नाम कुरान करीम में आया है, और किसी सहाबी का नाम कुरान में नहीं आया। फिर ईमान कबूल किया हजरत जैद बिन हारिसा ने, और फिर ईमान कबूल किया 9 साल के उस बच्चे ने जिसकी तरबियत और कफालत हुजूर ने अपने जिम्मे ले ली थी, यानी हजरत अली करमल्लाह वजहहू ने। ये करीबी लोग थे जिनने सबसे पहले आपकी तबलीग और दावत से मुतासर होकर ईमान कबूल किया। अब अल्लाह ने हुक्म दिया कि करीबी रिश्तेदारों तक भी इस पैगाम को पहुंचाएं, वअंजिर अशीरतकल अकरबीन, सिर्फ चंद अफराद तक इस दावत को महदूद न रखे, अपने करीबी रिश्तेदारों को भी समझाएं। चुनाचे आपने कुरैश के सामने अपनी दावत को रखा। एक दफा तो सफा पर चढ़कर उनको इकट्ठे किया और उनसे पूछा, मैंने तुम्हारे अंदर अपनी जिंदगी के 40 साल गुजारे हैं, क्या आज तक तुमने मुझे कभी झूठ बोलते हुए सुना? मुत्तफ़का कहा, नहीं, आज तक हमने कभी तुझे झूठ बोलते हुए नहीं सुना। तो आपने फरमाया कि अगर मैं यूं कहूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर है जो तुम पर हमला आवर हुआ चाहता है, तस्दीक करोगे? कहने के तस्दीक करेंगे, क्यों नहीं, आज तक ए मोहम्मद तुमने कभी झूठ नहीं बोला सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम सिद्दीक और अमीन का लकब दे रखा था हुजूर को, हम तस्दीक करेंगे, तारीफ करते थे हुजूर की और तारीफ करने पर मजबूर थे। एक नुक्ता बीच में याद आ रहा है, इस बात को मुकम्मल करता हूं, आपको सुना दूं, ईमान अफरोज है। हुजूर का नाम था मोहम्मद और मोहम्मद का माना है जिसकी तारीफ की जाए। मोहम्मद का एक माना वो है अल्लज़ी जुमिअत फीहिल खिसालुल महमूदा, जिसके अंदर सारी अच्छी खसलतें जमा कर दी गई हैं। दूसरा माना है मोहम्मद जिसकी बार बार तारीफ की जाए। तीसरा माना है मोहम्मद जिसकी बे इख्तियार तारीफ की जाए। और चौथा माना है मोहम्मद जिसका हर जुज काबिल तारीफ हो। मैं इसकी वजाहत नहीं कर रहा, मैं जो बात सुनाने चाहता हूं, अब हुजूर का नाम था मोहम्मद जिसकी तारीफ की जाए, जिसकी तारीफ पर इंसान मजबूर हो। कुरैश भी कहते थे मोहम्मद, मुशरिक भी कहते थे मोहम्मद। एक दिन उनके जहन में यह बात आई, हम कितने बेवकूफ हैं कि इसको कहते हैं मोहम्मद और मोहम्मद का माना है जिसकी तारीफ की जाए, जो काबिले तारीफ हो, तो गोया कि हम तो तारीफ कर रहे हैं। अचानक ख्याल आया उनको, उनके दानिश्वरों को, चौधरियों को ख्याल आया, अरे कितने बेवकूफ हैं, हम तो खुद अपनी जबान से कह रहे हैं कि ये काबिले तारीफ है, मोहम्मद कहते। तो अब उनमें से किसी नुक्तावर ने कहा, अच्छा आज के बाद मोहम्मद नहीं कहेंगे, कहेंगे मुजम्मम। अल्लाह मुजम्मम, जिसकी मुजम्मत की जाए, जो काबिले मुजम्मत है, काबिले तारीफ नहीं, काबिले मुजम्मत है। अल्लाह अकबर, मैं कुर्बान जाऊं अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत पर, बसारत पर, जकावत पर, जिहानत पर, तहम्मुल पर, बर्दाश्त पर, अफ्वो दरगुजर पर, अखलाक पर, के आपको सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह वो आपको गालियां देते हैं, कोई कहता है मुजम्मम साहिर है, कोई कहता है मुजम्मम काहिन है, कोई कहता है मुजम्मम मजनून है, कोई कहता है मुजम्मम ऐसा है वैसा है। मेरे आका ने क्या फरमाया, अरे तुम सुनते नहीं हो, यश्तिमून मुजम्ममन, यश्तिमून मुजम्ममन व अना मुहम्मद, वो तो मुजम्मम को गालियां देते हैं और मैं मुजम्मम नहीं, मैं तो मोहम्मद हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो खुद उन्होंने अपने तरफ से ये बात निकाल ली कि हम भी मोहम्मद ना कहा करें, मुजम्मम कहा करें, और फिर गालियां देते थे मुजम्मम को। तो हुजूर ने फरमाया देते रहे, वो तो मुजम्मम को गालियां दे रहे हैं और मैं मुजम्मम नहीं, मैं तो अल्लाह के फजल से मोहम्मद हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं अर्ज कर रहा था, तक मजबूर थे तारीफ करने पर, कहेंगे तस्दीक करेंगे कि इधर एक लश्कर है जो हमला आवर हुआ चाहता है। तो आपने फरमाया कि फिर मैं एक बात कहता हूं वो भी मान लो, कहेंगे कहो कहो क्या कहते हो। आपने फरमाया कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, कामयाब हो जाओगे और सारी दुनिया के मालिक बन जाओगे। अब एकदम उनकी जबानें उठी, तब्बल लक या मोहम्मद अलिहाजा जमातना, तबाह हो जाए, क्या ये बात कहने के लिए हमें जमा किया था। तो अल्लाह ने जब हुक्म दिया, व अंजिर अशीरतकल अकरबीन, आप अपने करीबियों को समझाएं, तो आपने एक तरीका तो ये इख्तियार किया, सफा पर चढ़कर जमा करके उनको समझाया। दूसरा तरीका ये भी किया कि उनकी दावत की, दावत में आ गए, खाया पिया, और खाने के बाद हुजूर ने अपने प्रोग्राम को सामने रखा, अपनी दावत को सामने रखा, लेकिन सब बुरा भला कहते हुए मुंतशिर हो गया। और फिर वो वक्त आया कि अल्लाह ने हुक्म दिया, फस्दअ बिमा तुअमर व अअरिज अनिल मुशरिकीन इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़िईन। मेरे नबी अब इस दावत को खोल कर बयान करते हैं, अब खोल कर सरे आम, और मुशरिकों की परवाह न करें, हम आपके लिए काफी हो जाएंगे, हम आपकी हिफाजत करेंगे, हम आपका दिफा करेंगे। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर
आम लोगों को दावत देना शुरू कर दी। आप बाज़ औकात मेलों में जाते, मेले लगते और वहां जाकर आप दीन की बात समझाते, बाजार लगते वहां जाकर समझाते। जब देखा कि मक्का वाले नहीं समझ गए, नहीं समझ रहे, तो आप ताइफ तशरीफ ले गए कि शायद ताइफ वाले ही मान जाए। और आप जानते हैं कि ताइफ वालों ने तो वो किया जो मक्का वालों ने भी नहीं किया था। किसी ने जबान के निश्तर चलाए, जबान के पत्थर मारे और दिल को जख्मी किया, और किसी ने पहाड़ों के पत्थर मारे और जिस्म को जख्मी किया। तलबे मुबारक और आपके नालायन मुबारक खून से तर बतर हो गए, लेकिन इसके बावजूद आपकी जबान पर क्या था? अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यालमून, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे दे, ये जानते नहीं है। 13 साल तक आपने मक्का में दावत दी, अब आप मदीना में तशरीफ ले आए। मदीना में भी दावत और तबलीग का ये सिलसिला जारी रहा, जिसमें इनफिरादी तबलीग भी थी, एक एक को समझाना, और इसी तरीके से इज्तिमाई तबलीग भी थी कि मजमे आम में, जुमा के मजमे में, ईदैन के मजमे में या दूसरे इज्तिमाआत में आप उन तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाते। तीसरा तरीका यह किया गया कि तबलीगी वफूद भेजे गए इधर और उधर जहां पर भी मुमकिन हुआ। और चौथा काम यह हुआ कि जब देखा कि बाज लोग दावत के रास्ते में रुकावट बन रहे हैं और मजहबी आजादी का गला घोंट रहे हैं, तो फिर तलवार उठाने का भी हुक्म दिया गया, उठाइए तलवार और रुकावट बनने वालों की गर्दनें तोड़ दीजिए। उज़िन लिल्लज़ीन युकातलून बिअन्नहुम ज़ुलमू व इन्नल्लाह अला नस्रिहिम लक़दीर, अब इजाजत दे दी गई। और चौथे नंबर पर आपने यह किया कि मुख्तलिफ ममालिक के हुक्मरानों और सरदारों को तबलीगी और दावती खतूत लिखे, यमामा के हाकम को खत लिखा और रूम के कैसर को खत लिखा, किसरा के बदबख्त बादशाह खसरो परवेज को खत लिखा, जिसने आपका नाम अमाल देखते ही टुकड़े टुकड़े कर दिया। और मेरे आका ने फरमाया, जब आपको इत्तला मिली, फरमाया कि जैसे उसने मेरे खत को टुकड़े किया है, टुकड़े टुकड़े किया है, अल्लाह पाक इसकी बादशाही को टुकड़े टुकड़े कर देगा। चुनाचे ऐसा होकर रहा, जो नबी की जबान से निकला था वो पूरा होकर रहा। इसी तरह आपने हबशा के नज्जाशी को खत लिखा, और चूंकि मदीना में इस्लामी रियासत कायम हो चुकी थी, इसलिए यहां दावत का मैदान और वसी हो गया। अब जो अहकाम नाजिल हुए, अमली जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अहकाम, उनको भी नाफिज किया गया और हुदूद का इजरा हुआ और इस्लामी अहकाम का अमली तौर पर निफाज हुआ जिंदगी के हर शोबे में। और उसी से मुसलमानों को अमन सुकून मिला, तरक्की मिली, इंसानियत को अदलो इंसाफ मिला। आज जुमला मोतरजा के तौर पर कह रहा हूं, जुमला मोतरजा के तौर पर और दुखी दिल के साथ आज रूए जमीन पर एक टुकड़ा भी ऐसा नहीं जहां पर अल्लाह के अहकाम पूरे के पूरे उसी तरीके से नाफिज हूं जिस तरीके से हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाफिज हुए थे। और ये मुसलमानों की जिम्मेदारी है, ये जान लीजिए, ये जिम्मेदारी है।
मुसलमानों की कि वो अपने ममालिक में, अपने अपने मुल्कों में और फिर पूरी दुनिया पर पूरे के पूरे दीन को, पूरे के पूरे दीन को नाफिज करने की कोशिश करें। याद रखें कि इस्लाम पूजा पाठ का मजहब नहीं है कि चंद रस्में पूजा पाठ की कर लो तो तुम मुस्लिम हो, नहीं। दूसरे मजाहिब में तो है चंद रस्में कर ली जाए, हफ्ते में एक दिन इबादत का निकाल दिया जाए, महीने में एक दिन निकाल दिया जाए और मंदिर में जाकर और गिरजे में जाकर और दूसरे कलीसा में जाकर इबादत कर ली जाए तो उस मजहब का मानने वाला शुमार होते हैं कि इसने मजहब को जिंदा कर दिया। मुसलमान के लिए हुक्म यह है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु दुखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालों इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, पूरे के पूरे। और क्या फरमाया अल्लाह ने, अफतुमिनून बिबाज़िल किताबी व तकफुरून बिबाज़, क्या किताब के कुछ हिस्से पर ईमान लाते हो और कुछ का इनकार करते हो। फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिक मिनकुम, जो ऐसा करता है उसकी सजा इसके सिवा क्या है, इल्ला खिज़्युन फिल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में रुसवाई, व यौमल क़ियामत युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब, और क़ियामत के दिन सख्त तरीन अज़ाब। क्या बाज किताब पर ईमान लाते हो और बाज का इनकार करते हो, इबादत तो करते हो शरीयत के मुताबिक और तिजारत करते हो हिंदुओं और ईसाइयों के मुताबिक और सियासत करते हो अंग्रेजों के मुताबिक और सारी मुआशरत व यहूदियों के मुताबिक। अफतुमिनून बिबाज़िल किताबी व तकफुरून बिबाज़, कुछ किताब पर ईमान और कुछ का इनकार, शरीयत के कुछ हिस्से पर अमल और बाकी को मुअत्तल करके और गिलाफों में बंद करके अलमारियों में सजा दिया। अल्लाह कह रहे हैं सजा यही है, दुनिया की जिंदगी में रुसवाई, माफ कीजिएगा, और रुसवाई से हम गुजर रहे हैं, गुजर रहे हैं, और क़यामत के दिन सख्त अजाब। तो बहरहाल मदीना में चूंकि इस्लामी रियासत कायम हो चुकी थी लिहाजा यहां पर दावत का दायरा और ज्यादा वसी हो गया। ये मैंने इजमाली तौर पर एक पसे मंजर सा बयान किया नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तबलीग का। अब आइए हुजूर की दावत तबलीग की जो खसूसियात थी उनकी तरफ। पहली खसूसियत मेरे आका की दावत की वो ये थी कि आपकी दावत इंसानी तजर्बात पर मबनी नहीं थी, इंसानी नजरियात पर मबनी नहीं थी, जाती सोच पर मबनी नहीं थी। जैसे बाज लोग उठते हैं, किसी ने सोशलिज्म की दावत दी, किसी ने कम्युनिज्म की दावत दी और किसी ने जमहूरियत की दावत दी, तो इनसे पूछें आपके पास ये निजाम कहां से आया, तो वो कहेंगे तजर्बात से, मुशाहिदात से और इंसानी नजरियात से और फलसफियों से और खुद गौर व फिक्र से। लेकिन हमारे आका ने जो दावत दी ये आपके जाती तजर्बा मुशाहिदा और इस्तिफादा पर मबनी नहीं थी, बल्कि आपकी दावत पर दावत मबनी थी वहीं पर, सिर्फ वहीं पर जो अल्लाह कहता था वो आप अल्लाह के बंदों तक पहुंचाते थे। वमा अल रसूल इल्ल बलाग, रसूल तो पहुंचाने वाला है, रसूल ने दावत को माज अल्लाह खुद नहीं घड़ा, बल्कि रसूल पर ये दावत का पूरा निजाम उतारा गया और रसूल ने आगे पहुंचाया। इसलिए जब बाज़ औकात यूं कहा गया कि आप इसमें कुछ तब्दीली कर ले, ऐसा भी कहा गया कि कुछ तब्दीली कर दे,
तो आपने फरमाया कि यह तब्दीली करना मेरे इख्तियार में नहीं। बैजा तुतला अलैहिम आयातुना बिय्यिनातिन قال الذين لا يرجون لقاء ناتي بقران غير هذا او بدله। जब उनको कुरान सुनाया जाता तो कहते ये तो बड़ा सख्त कुरान है, हमारे सारे फलसफे जिंदगी से और सारे निजाम से और नजरियात से टकराता है, लिहाजा या तो आप कोई दूसरा कुरान ले आए या यही रखना है तो इसमें कुछ तब्दीली कर लें। तो अल्लाह ने क्या फरमाया, कुल, मेरे हबीब आप फरमा दीजिए, मा यकूनुली अन उबद्दिलहु मिन तिल्काई नफ्सी, मैं इसमें तब्दीली का इख्तियार नहीं रखता, ये कुरान मेरा जाती कलाम नहीं है, इन अत्तबिउ इल्ला मा यूहा इलैय, मैं तो खुद इत्तिबा करने वाला हूं उस वही की जो वही मेरे ऊपर नाजिल की जाती है। इसी तरीके से अल्लाह ने सूरह नजम में फरमाया, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, मेरे नबी तुम तक जो पैगाम पहुंचाता है तो अपनी ख्वाहिश से नहीं, अपनी सोच से नहीं, अपनी जाती फिक्र से नहीं, बल्कि जो मैं वही करता हूं वही वही मेरे नबी तुम तक पहुंचाता है। दूसरी खसूसियत, मेरे आका की दावत तो तबलीग की, वो ये थी कि आप अपनी दावत पर किसी उजरत और मुआवजे के रवादार नहीं थे। वाज़े तौर पर फरमाते, मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्रि वमा अना मिनल मुतकल्लिफीन, मैं तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगता, ला असअलुकुम अलैहि अज्रन इल्ल मवद्दत फिल कुर्बा, कोई उजरत नहीं चाहता, लेकिन कम अज कम जो मेरी तुम्हारे साथ रिश्तेदारी है उसका तो ख्याल करो, इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरा मुआवजा तो बस अल्लाह के जिम्मे है। तीसरी खसूसियत आपकी दावत की वो ये थी कि आपकी दावत बहुत सादा, कुरान की दावत, आपकी दावत, कुरान की दावत, और कुरान की दावत इंतहाई सादा है, उसमें कोई पेचीदगी नहीं और फलसफियाना अंदाज में पर्दों में छुपा छुपा कर बात को नहीं कहा गया, दो और दो चार की तरफ वाज़े। ये अलग बात है कि कुरान करीम में जो सादा अंदाज इख्तियार किया गया तो न मालूम उस अंदाज में कितने ही नजरियों और कितने ही फलसफों की तरदीद की गई, लेकिन सादा अंदाज में। मेरी और आपकी नजर इस जमाने तक महदूद है, आज हम ये जानते हैं अमेरिका ये कर रहा है, बरतानिया ये कर रहा है, हिंदुस्तान ये कर रहा है, वहां फलां फलसफी है, फलां लीडर पैदा हुआ, उसकी सोच ये, उसका नजरिया ये, हम तो इस जमाने को देखते हैं और अल्लाह सारे जमानों को देखते हैं, न मालूम कितने फलसफी, कितने मुफक्किर, कितने दानिश्वर और कितने जहीन लोग और कितने लीडर पैदा हुए और उन्हें मुख्तलिफ नजरियात पेश किए, अल्लाह सीधे सादे अंदाज में उनके नजरियात का कला कमा करते जाते हैं। जिन लोगों की नजर है मजाहबे आलम पर और फलासफाए दुनिया के नजरियात पर, वो बताते हैं अपनी तफसीरों में कि यहां फलां सदी में जो फलां फलसफी गुजरा और फलां मजहब गुजरा उसकी तरदीद, उसके गलत नजरियात की तरदीद की जा रही है, लेकिन अंदाज सादा है, सादगी के साथ। आप अंदाजा कीजिए कितना सादा अंदाज है। सूरह गाशिया में अल्लाह फरमाते हैं, अफला यंजुरून इलल इबली कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफिअत व इलल जिबाली कैफ नुसिबत व इलल अर्ज़ी कैफ सुतिहत,
क्या ये देखते नहीं कि ऊंट को कैसे पैदा किया गया और जमीन को कैसे बिछाया गया। अब देखिए, अरब का शहरी हो या अरब का देहाती, पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, वो जानता था, ऊंट को भी जानता था, पहाड़ों को भी जानता था, आसमान की बुलंदी को देखता था और जमीन के फर्श को देखता था। तो अल्लाह पाक इन्हीं चीजों को उनके सामने पेश कर रहे हैं, अरे इनमें गौरव फिक्र तो करो, तुम इनमें गौरव फिक्र करोगे, मखलूक में गौरव फिक्र करोगे तो खालिक तक पहुंच जाओगे। और ऐसा हुआ, किसी ने ऊंट की तखलीक में गौरव फिक्र किया, अल्लाह को पहचान लिया, और किसी ने नदी नालों और अदलते बदलते मौसमों और छोटी और बड़ी होती रात के अंदर और दिन के अंदर गौरव फिक्र किया, अल्लाह को पहचान लिया। किसी ने रेशम के कीड़े को देखा, अल्लाह को पहचान लिया, और किसी ने बंद अंडे को देखा जिसमें बच्चा परवरिश पा रहा है, तो अल्लाह को पहचान लिया। किसी ने किसी तरीके से और किसी ने किसी तरीके से, लेकिन अल्लाह ने सीधे साधे अंदाज में और फिर अल्फाज भी देखे, अल्फाज भी ऐसे जो उतर जाने वाले दिल में और मुतासिर कर देने वाले। अल्लाह सूरह अबस में फरमाते हैं, अन्ना सबबनल मा असब्बा सुम शककनल अर्द शक्का फअंबतना फीहा हब्बा وعنبًا وقصبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم। हमने आसमान से पानी उतारा, हमने जमीन के सीने को चीर दिया, हमने उसमें मुख्तलिफ किस्म के फल और फूल पैदा कर दिए, तुम्हारे लिए भी और तुम्हारे चुपाओं के लिए भी। सीधा साधा अंदाज, वो जिन्हें ताज्जुब होता था कि हम जब मर खप जाएंगे और हमारी हड्डियां रेजा रेजा हो जाएंगी तो कैसे दोबारा पैदा किए जाएंगे। तो अल्लाह ने फरमाया सूरह नाज़िआत के अंदर, अअंतुम अशद्दु खल्कन अमिस समा बनाहा रफअ समकहा फसव्वाहा व अगतश लैलहा व अखरज ज़ुहाहा والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها। एक तो अंदाज ऐसा, दिल मोह लेने वाला अंदाज, खींचने लेने वाला अंदाज, और दलील कितनी सादा। अरे तुम कहते हो हमें कैसे पैदा करेगा वो अल्लाह जो आसमान को पैदा कर सकता है, क्या वो तुम्हें पैदा नहीं कर सकता। ये दलील अरब के एक बद्दू को भी मुतासर करती थी और आज के एक सही फिक्र नजर रखने वाले साइंसदान को भी ये दलील मुतासर करती है। अरब का बद्दू तो बस यूं देखता था, वाकई आसमान बड़ा तवील अरीज है, इसकी तो कोई इंतहा नहीं, तो जो उसको पैदा कर सकते हैं वो मेरे जैसे एक जर्रे को भी पैदा कर सकता है। और आज का साइंसदान जब आसमान की पिन्हाइयों और वसअतों में गौर व फिक्र करते हैं तो वो तो अल्लाह की मखलूक में दंग रह जाता है कि हम तो सिर्फ एक सूरज को देखते हैं, अल्लाह ने इन आसमानों में ऐसे लाखों सूरज पैदा कर रखे हैं, लाखों चांद, लाखों सूरज, करोड़ों सैयारे और सितारे। तो वो जब आसमान की वसअतों में गौर व फिक्र करते हैं तो पुकार उठता है फतबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन, उसकी गर्दन अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की हिकमत और उसकी सन्नाई के सामने बेख्तियार झुक जाती है। चौथी खसूसियत, नबी की जो दावत थी वो नबी की दावत की वो हिकमत और मौइज़ा हसना। अल्लाह ने फरमाया उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमती वल मौइज़तिल हसना, इनको अपने रब के रास्ते की तरफ दावत दीजिए हिकमत के साथ
और मौइज़ हसना के साथ। हिकमत क्या है? वो बात जो दिल में उतर जाए। मौइज़ हसना क्या है? जो दिल को मुतमइन कर दे। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि लोग अपने जोरे बयान की बिना पर, अपनी लफाजी की बिना पर अपने मुखातब को खामोश तो कर देते हैं लेकिन उसके दिल को मुतमइन नहीं कर पाते। नबी का अंदाज यह नहीं था। बहुत से लोग होते हैं झगड़ालू किस्म के, मुनाजिर किस्म के, मुजादिल किस्म के, बहस करने वाले। उनका मकसद यह होता है अपनी बर्तरी को साबित करना और दूसरे को शिकस्त देना और नीचा दिखाना। वो सिर्फ जबान चुप करा देते हैं अपनी तेजी तर्रारी की बिना पर, लेकिन दिल को मुतमइन नहीं कर सकते। लेकिन मेरे आका की जो दावत थी, ना उसमें अपनी बर्तरी का पहलू था, ना अपने मुखातब की कमतरी का पहलू था, ना अपने आप को खालिब करना, ना मुखातब को मगलूब करना, बल्कि मकसद था दिल को मुतमइन करना, दिल को बदल देना, जाविये निगाह को, अंदाजे फिक्र को बदल देना। नबी का तरीका। क्या अंदाज सा समझाने का, बेशुमार वाकयात हैं, वक्त मुख्तसर है, मैं एक दो मिसालें अर्ज करता हूं। अल्लाहु अकबर। एक अरबी आया, गालिबन पहली दफा ही आया होगा, आप मस्जिद में, मस्जिद नबी में तशरीफ फरमा थे। उसको पेशाब की हाजत हुई, उठा और थोड़ी दूर जाकर एक तरफ बैठकर पेशाब करना शुरू कर दिया। देहाती ऐसे करते, अपने गांव में, देहातों में, जंगलों में जहां रहते हैं, बाथरूम का तो तसव्वुर नहीं, तो ऐसे कर लेते हैं। उसने भी ऐसे किया। सहाबाए किराम उठे उसको पकड़ने के लिए, हुजूर ने फरमाया रुक जाओ, सबको रोक दिया। जब वो फारिग हो गया, अब बुलाया, फरमाया कि देखो ये अल्लाह के घर है, ये मस्जिद अल्लाह का घर है, ये इबादत के लिए है, ये पेशाब के लिए नहीं है। इस तरीके से बात को समझाया के बाद दिल में उतर गई और उसने वादा किया, या रसूल अल्लाह आज के बाद ऐसा नहीं करूंगा और आपसे बेहतर समझाने वाला मैंने कोई नहीं देखा। एक और मिसाल सुनिए। हज़रत अबू उमामा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स आया और आकर कहने लगा, अल्लाहु अकबर, अतअज़नु ली फिज़्ज़िना, ऐ मोहम्मद मुझे जिना की इजाजत देते हैं आप? जिना की इजाजत दे दे मुझे। फसाहन्नासु बिही, लोग चीख पड़े, अरे क्या कह रहे हो, पकड़ो इसको, गुस्ताख बदतमीज, क्या बात कर रहा है हुजूर के सामने, जिना की इजाजत मांग रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सब खामोश हो जाओ, बैठ जाओ, और फरमाया फकर्रिबूहु, इसको मेरे करीब कर दो। वो आपके करीब हो गया तो आपने फरमाया अतुहिब्बुहु लिउम्मिका, क्या तुम पसंद करते हो कि तुम्हारी मां के साथ कोई जिना करे? कहने लगा ला जअलनी अल्लाह फिदा का, नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं, अल्लाह मुझे आप पर कुर्बान कर दे, मैं ये बर्दाश्त नहीं करता। देखिए, बेशक जिहालत की बिना पर उसने जिना की इजाजत मांगी, लेकिन अल्फाज बता रहे हैं कि वो हुजूर से मोहब्बत करने वाला था, दिल में बहरहाल ईमान था, इसलिए तो कह रहा है अल्लाह मुझे आप पर कुर्बान कर दे। रुक कर एक बात सुना रहा हूं। जिगर मुरादाबादी के बारे में हमने पढ़ा, आखिर उम्र में तौबा कर ली, शराब से जिंदगी भर शराब पीते रहे, तौबा कर ली, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह से ताल्लुक हो गया, इस्लाह हो गई। अब बचते तो थे, लेकिन एक दिन कुछ दोस्तों ने पकड़ के जबरदस्ती
शराब पिला दी, पी तो ली, लेकिन फिर रात भर रोते रहे, मुझसे बड़ा गुनाह हो गया, बड़ी गलती हो गई। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह को किसी ने बताया कि जिगर ने आज फिर शराब पी ली लेकिन सारी रात रोते रहे। तो है थानवी रहमतुल्लाह अलैह बड़े कादरुल कलाम इंसान थे, बड़ा अजीब जुमला इरशाद फरमाया, फरमाया लगता है दिल सही है जिगर खराब है, दिल सही है जिगर खराब है। तो ये साहब है तो आदत बुरी लगी हुई लेकिन दिल में ईमान है, हुजूर की मोहब्बत भी है। तो कहते नहीं अल्लाह के रसूल, मैं ये तो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई मेरी मां के साथ बदकारी करे। तो हदीस में आता है इसी तरीके से हुजूर ने फिर बेटी का हवाला दिया, बहन का हवाला दिया, फूफी का हवाला दिया, खाला का हवाला दिया, जितने काबिले एहतराम रिश्ते थे। क्या तुम पसंद करते हो कि कोई तुम्हारी बहन के साथ, बेटी के साथ, फूफी के साथ, खाला के साथ बदकारी करे? कहने लगा ला जालनी अल्लाहु फिदाक, अल्लाह मुझे आप पर कुर्बान कर दे, मैं आपके कदमों की खाक पर कुर्बान, मैं तो ऐसा पसंद नहीं करता। तो हुजूर ने फरमाया कज़ालिकन्नास ला युहिब्बुना, जैसे तुम बर्दाश्त नहीं करते तो दूसरे लोग भी ये बर्दाश्त नहीं करते। बात तो यूं समझा दी। और फिर हदीस में आता है फवज़अ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु अला सद्रिही, मेरे आका ने अपना मुबारक हाथ उसके सीने पर रखा और अल्लाह से दुआ की अल्लाहुम्मा तहिर कल्बहु वग़फिर ज़म्बहु वहस्सिन फरजहु, अल्लाह इसके दिल को पाक कर दे, इसके गुनाह को माफ कर दे और इसकी शर्मगाह की हिफाजत फरमा। तो हदीस में आता है कि वो कहने लगे कि हुजूर के हाथ रखने के बाद मुझे दुनिया में सबसे ज्यादा जिस गुनाह से नफरत हुई वो जिना ही था। हिकमत के साथ, मौइज़ा हसना के साथ एक तरीके से समझाया, गुनहगार को शर्मिंदा नहीं किया, जलील नहीं किया, उंगली नहीं उठाई, तरीके से समझाया, बात को दिल में उतार दिया। पांचवी खसूसियत, मेरे आका की दावत तबलीग की वो ये थी कि आपको अपनी दावत की सच्चाई का भी यकीन था और गालिब आने का भी यकीन, ये यकीन था कि जो मैं दावत दे रहा हूं ये दावत सच है, उसकी सच्चाई में जर्रा बराबर भी शक नहीं था। आपने बहुत सारे लीडर भी देखे होंगे, दाई भी देखे होंगे, कायद भी देखे होंगे, जिनको अपनी दावत पर खुद यकीन नहीं होता, दिल मिल तजब्जुब का शिकार, शुकूक व शुबहात, इसीलिए वो अपने नजरियात को अदलते बदलते रहते हैं। लेकिन आपको अपनी दावत की सच्चाई का भी यकीन था और इस बात का भी यकीन था कि यह दावत गालिब आकर रहेगी। चंद मिसालें दे रहा हूं इस नुक्ते को समझाने के लिए। आप जानते हैं सभी मुखालिफ थे, एक चच्चा था जो साथ दे रहा था, लेकिन एक वक्त आया कि चच्चा के कदम भी डगमगा गए। कुरैश का वफद आया और उसने कुछ ऐसी धमकी अमेज लहजे में बात की कि चच्चा के कदमों में भी लगजश पैदा हो गई। और चच्चा ने फिर भतीजों को समझाना चाहा, भतीजे मुझ पर इतना बोझ ना डाल, इनके बुतों को ऐसे बुरा भला ना कहा कर। मेरे आका ने क्या क्या फरमाया, वल्लाही लौ वज़अ शम्सा अन यमीनी वल कमर अन यसारी, अल्लाह की कसम अगर ये मेरे दाएं हाथ पर सूरज और बाएं हाथ पर चांद भी रख दे तो मेरे चच्चा मैं इस दावत से बाज आने वाला नहीं, यहां तक के या तो अल्लाह इस दावत को गालिब कर दे और या फिर इसके लिए अल्लाह मेरी जान को कबूल फरमा ले।
ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے سائے میں تشریف فرما تھے, حضرت خباب آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہی صحابی ہیں جن کو مشرکین نے دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیا تھا اور پھر وہ دہکتی ہوئی آگ ان کی کمر کی چربی پگل کر بجھی تھی. آئے یا رسول اللہ اب تو ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی, یا رسول اللہ اب تو برداشت نہیں ہوتا, بہت ظلم کرتے ہیں, اللہ اکبر, کسی کو انگاروں پر لٹاتے ہیں, کسی کی گلیوں میں رسیاں, کسی کی ٹانگوں میں رسیاں ڈال کر گلیوں میں گھسیٹتے ہیں, کسی کا گلا دباتے ہیں, کسی کو چمڑے میں بند کر کے دھونی دیتے ہیں, کسی کی ٹانگیں کھینچ کر ٹکڑے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یا رسول اللہ اب تو ظلم ناقابل برداشت ہو گیا. حدیث میں آتا ہے حضور سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور چہرہ مبارک سرخ ہو گیا اور فرمایا خباب ابھی سے گھبرا گئے, ابھی تک تو تم پر ویسے حالات نہیں آئے جیسے حالات تم سے پہلی قوموں پر آئے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتیکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ. اللہ تیری مدد کب آئے گی, تیری زمین ظلم و ستم سے بھر گئی, اور اللہ کہتے ہیں لا ان نصر اللہ قریب. حضور نے فرمایا خباب ایسا بھی ہوا ان میں سے بعض کے لیے گڑے کھودے گئے, ان میں ان کو گاڑ دیا گیا اور پھر آرا سر پر چلا کر ان کے جسم کے ٹکڑے کر دیے گئے. ایسا بھی ہوا کہ لوہے کی کنگیوں سے ان کے جسم سے گوشت کو نوچ لیا گیا. تم پر تو بھی ایسے حالات نہیں آئے, اور پھر آپ نے فرمایا اللہ کی قسم. سوچئے کن حالات میں آپ فرما رہے ہیں, کن حالات میں, جبکہ وڈیرے چھائے ہوئے ہیں, مسلمان دبے ہوئے ہیں, پسے ہوئے ہیں, جسے چاہتے ہیں مارتے ہیں, جسے چاہتے ہیں تڑپاتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں, جس کی لاٹھی جس کی بھینس جنگل کا قانون ہے, درندے ہیں چھائے ہوئے, لیکن آپ اس تاریکی کے ماحول میں پورے یقین سے فرماتے ہیں اللہ کی قسم اللہ اپنے اس دین کو غالب اور مکمل کر کے رہے گا, یہاں تک کہ وہ وقت آئے گا کہ ایک سوار صنعاء سے چلے گا, حضرموت تک پہنچے گا اکیلا, اور اسے اللہ کے سوا کسی کا ڈر نہیں ہوگا, نہ ابو جہل کا ڈر ہوگا, نہ ابو لہب کا ڈر ہوگا, کسی کا ڈر نہیں ہوگا. اس تاریکی کے ماحول میں بظاہر مایوسی کا ماحول, آپ کو اپنی دعوت کی سچائی پر اتنا یقین ہے, آپ کی دعوت کی, آپ کی تبلیغ کی چھٹی خصوصیت اور میری نظر میں بہت بڑی خصوصیت, وہ آپ کے دل کا درد تھا, درد دل. میرے بہت سے طالب علم ساتھی پوچھتے رہتے ہیں بیان کیسے کرنا چاہیے, تقریر واز خطاب کیسے مؤثر ہوگا. کئی باتیں کہی جا سکتی ہیں, لیکن میری نظر میں بنیادی چیز دعوت اور بیان میں اثر پیدا کرنے والی وہ دل کا درد ہے. دل میں درد ہو تو سادہ بیان میں بھی اللہ پاک اثر پیدا فرما دیتے ہیں, اور دل میں درد نہ ہو تو لچھے دار تقریریں بے اثر رہتی ہیں, لچھے دار تقریریں. اللہ نہ کرے ہم ایسے بن جائیں, لیکن میں اس سوچ کی, کاروباری سوچ کی تردید کے لیے کہہ رہا ہوں, بہت سے خطیب ہیں جو کرائے پر چلتے ہیں, کرائے پر
जो बुक होते हैं, जिनकी एक एक तकरीर के हजारों और लाखों रुपए मुआवजे के तौर पर अदा किए जाते हैं, मजमे को तड़पा देते हैं, रुला देते हैं, हंसा देते हैं और एक सहर तारी कर देते हैं, लेकिन जिंदगी एक की भी नहीं बदलती, जिंदगी किसी की नहीं बदलती। लोग कहते हैं बहुत अच्छा बयान, बड़ी अच्छी तकरीर, बड़ी लफाजी, लेकिन जिंदगी किसी की नहीं बदलती। जिंदगी बदलती है उस वक्त जब के दिल में दर्द हो। मेरे आका का सीना दर्द से भरा है, इतना दर्द कि मेरे अल्लाह को अपने नबी पर तरस आ गया, मेरे अल्लाह को तरस आया। अल्लाह ने फरमाया लअल्लक बाखी उन नफ्सक अल्लाह यकूनु मुमिनीन, मेरे हबीब ऐसा लगता है कि अगर ये ईमान ना लाए तो आप अपनी जान ही दे देंगे। लअल्लक बाखी उन नफ्सक अला आसारिहिम इल्लम युमिनु बिहाज़ल हदीसी असफा, अगर ये ईमान ना लाए इस कलाम पर तो आप इनकी वजह से अपनी जान दे देंगे। ताहा मा अंसलना अलैकल कुरान लितश्का, मेरे हबीब हमने ये कुरान इसलिए आप पर नाजिल नहीं किया कि आपको मुशक्कत में डाल दे। आप अपने आप को इतना परेशान न करें, बाज़ दुखी हो, बाज़ का तो दुखी हो जाते हुजूर, ऐसा दर्द। सुबह से निकले दावत के लिए, सुबह से निकले घर से, जो मिला उसको दावत दी, फर्द मिला तो उसको, जमात मिली तो उसको दावत दी, और दावत थी ला इलाहा इल्लल्लाह की, लेकिन जो मिला उसने ताना दिया, उसने गाली दी, उसने ठुकराया, उसने इनकार किया। टूटे हुए दिल के साथ घर आए और बिस्तर पर लेट गए, अल्लाह क्या करूं, कोई सुनता ही नहीं है, कोई मानता ही नहीं है, अल्लाह इस भरी हुई जमीन में कोई सुनने के लिए तैयार नहीं तेरे कलाम को। एक हजरत खदीजा थी जो तसल्ली देने वाली, और एक मेरा अल्लाह था। अल्लाह ने क्या प्यार का अंदाज इख्तियार फरमाया, या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैल, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फ़अंज़िर, ए चादर ओढ़ कर लेट जाने वाले कुम खड़े हो जाइए, फ़अंज़िर समझाइए। मैं ऐसी अपनी तरफ से बात को तशरीही तौर पर मिला दिया करता हूं। अल्लाह फरमा रहे हैं चादर ओढ़ लेने वाले खड़े हो जाइए, अगर आप बैठ गए तो फिर खड़ा कौन होगा। आप तो सबको खड़ा करने के लिए आए हैं, आपने दूसरों को दीन की दावत के लिए खड़ा करने हैं। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता रातों को रोते, और ये रोना इसलिए नहीं था कि अल्लाह मुझे बेटा दे दे, इसलिए नहीं था अल्लाह मेरा कारखाना चला दे, मेरी फैक्ट्री चला दे, मेरी दुकान चला दे, अल्लाह भूखा हूं रिजक में वसत पैदा कर दे, अल्लाह मेरी नस्लें कहीं फकर व फाका का शिकार न हो जाएं। नहीं, ये रोना इसलिए नहीं था, रोना इसलिए था कि अल्लाह इंसानों को हिदायत दे दे, इनके दिलों को नरम कर दे। अल्लाह महदी कौमी फइन्नहुम ला यालमून, रोते थे और ऐसे रोते कि सौजे मुतहरा फरमाती हैं ऐते आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कि आपके सीने से रोने की आवाज ऐसे आती थी जैसे आग पर हंडिया उबलती है। हाय अल्लाह, आपको पता चला एक दिन, और उस वक्त पता चला जब आप बुखार की हालत में थे। बस सीरत की किताबों में मैंने वाकया पढ़ा, बुखार था, थके मांदे घर आए, लेटे, और उसी वक्त पता चला कि मक्का से चंद मील के फासले पर एक काफला उतरा है। आप उसी वक्त खड़े हो गए, मैं जाता हूं उस तक पैगाम को पहुंचाता हूं। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह कल देख लीजिएगा, आज आपकी तबीयत ठीक नहीं है। मेरे आका ने फरमाया हो सकता है मैं कल तक जिंदा न रहूं, और यह भी हो सकता है कि यह काफिला यहां से कूच कर जाए, तो कौन होगा जो उस तक अल्लाह के पैगाम को पहुंचा सकेगा। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ऐसा भी हुआ
मक्का वालों ने बाइकाट किया, आपके कबीले के बच्चों के ख्वातीन की रोने की आवाजें आती थी और मुशरिक कह कह लगाते थे। ऐसा भी हुआ जो दुनिया को अकल सिखाने के लिए आए थे उनको पागल कहा गया, बेवकूफ कहा गया। ऐसा भी हुआ वो जिसमें अतहर जिस जिस्म पर, जिस जिस्म की तहारत और नूरानियत पर करोड़ों जिस्म कुर्बान किए जा सकते हैं, उस जिस्म पर गंदगी डाली गई, निजासत डाली गई, पत्थर बरसाए गए। और ऐसा भी हुआ कि आपको वतन से बेवतन होने पर मजबूर किया गया, लेकिन आप अपनी दावत मुसलसल देते रहे। तो ये एक दिल का दर्द था जो आपको मजबूर करता था कि दावत दी जाए। एक आठवीं खसूसियत, जरा तेजी से मौजू को लेकर चल रहा हूं ताकि मुकम्मल कर सकूं। आठवीं खसूसियत ये भी सुन ले, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दावत का सबसे बड़ा हदफ क्या था, सबसे बड़ा हदफ वो क्या था, ये सुन लीजिए और अपने दिल में बिठा लीजिए। वो हदफ ये था कि अल्लाह और बंदे का ताल्लुक दुरुस्त हो जाए। ये जो रिश्ता टूटा हुआ है बंदे का अल्लाह से, ये रिश्ता दोबारा जुड़ जाए, सबसे बड़ा हदफ ये था। न माल, न दौलत, न सरदारी, न बादशाही, न इख्तदार, और ना कि ये हुक्मरान बदल जाए और वो हुक्मरान बदल जाए, नहीं, असल हदफ वो बंदे और खुदा के ताल्लुक को दुरुस्त करना था। और ये ताल्लुक दुरुस्त हो जाए तो फिर सब कुछ दुरुस्त हो जाता है। तफसील का मौका नहीं, मैं जल्दी में बात को आगे लेकर चल रहा हूं। एक नवी खसूसियत मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत और तबलीग की, और जो हमारे खुतबा मुबल्लिगीन वाइजीन और मुकर्रीन को खुसूसन इख्तियार करने की जरूरत है, वो ये कि हुजूर जो दावत देते थे सबसे पहले खुद उस पर अमल करते थे, सबसे पहले अमल। आपका कौल आपके अमल की तफसीर होता था, अमल था और फिर कौल। ऐसा नहीं कि दूसरों को कहा जाए और खुद अमल ना किया जाए। ईमान का मसला था तो आपने फरमाया अना अव्वलुल मुमिनीन, अना अव्वलुल मुस्लिमीन, अरे मैं सबसे पहले मैं ईमान लाया हूं फिर तुम्हें दावत देता हूं तुम ईमान लाओ। दूसरों को इबादत का कहा, अल्लाह की इबादत किया करो, तहज्जुद पढ़ा करो, और खुद अपना हाल यह है कि रात भर खड़े रहते हैं यहां तक के कदम मुबारक में वरम आ जाते हैं। दूसरों को सदका खैरात का हुक्म दिया और अपना हाल यह है कि जिंदगी की आखिरी शब्द चंद दराहिम है या दनानीर है घर में, और फरमाते हैं आयशा जल्दी निकालो इनको, कल मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, मैं दुनिया से इस हाल में आया था कि दुनिया से इस हाल में गया था कि मेरे घर में दौलत जमा थी। दूसरों को रोजे रखने का हुक्म दिया, फर्ज रोजे, और खुद हाल यह है कि साल का बहुत सारा हिस्सा रोजों में गुजरता है। जो कहा अमल करके दिखाया, हमारे लीडरों और कायदीन के लिए भी बड़ा नमूना है, जो कहते कुछ हैं करते कुछ। खंदक के मौके पर बड़े सख्त दिन थे, सर्दी के दिन, फकर फाका का आलम, खाने को कुछ नहीं, और खंदक की खुदाई बड़ी मुश्किल। सहाबा किराम खंदक खोद तो रहे लेकिन भूखे पेट है। अर्ज किए या रसूल अल्लाह पेट में कुछ नहीं गया, देखे हमने अपनी कमर को सीधा रखने के लिए पेट पर पत्थर बांध रहे रखे हैं। आप अपने राज को जाहिर तो नहीं करना चाहते थे, पर मैं कि मत समझो, मत समझो, तशरीही अल्फाज अपनी तरफ से शामिल कर रहा हूं, मत समझो
मोहम्मद वो कायद है कि जिसके मुक्तदी भूखे हो और वो पेट भरकर खाता हो। अगर तुमने एक पत्थर बांध रखे हैं तो मैं मोहम्मद ने दो पत्थर बांध रखे हैं। ऐसा नहीं है कि तुम फकर फाके में हो और मेरे घर में दौलत की रेल पेल है। मैं भी फकर फाका से हूं, जो कहा उस पर अमल करके दिखाया, खुद अमल किया। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तबलीग की चंद खसूसियात थी। अब आइए एक और सवाल जो किया गया कि दावत क्या है, फर्ज या वाजिब या मुस्तहब। तो जान लीजिए, अहले इलम कहते हैं दावत तबलीग ये फर्ज किफाया है। अल्लाह फरमाते हैं बल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदउन इलल खैर वयअमुरून बिल मारूफ वयनहाउन अनिल मुनकर। और अल्लाह सूरे आले इमरान में फरमाते हैं कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ वतनहाउन अनिल मुनकर। इख्तितामी अल्फाज है मेरे आज के दर्स के, तवज्जो फरमा लीजिएगा। और ये सारा हासिल है, ये दर्स बराए दर्स नहीं है, ये तकरीर बराए तकरीर नहीं है, ये रवायती जलसा नहीं है। अल्लाह की कसम, ये एक पैगाम के लिए है, एक दावत के लिए है। इस दावत को लेकर उठिएगा। अल्लाह ने फरमाया कुन तुम खैर उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो जिसे लोगों के लिए पैदा किया गया। तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो। सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, गौर से सुन लीजिए, मन सर रहा अन यकून मिन हाज़िही अल उम्मा फल युअद्दी शरत अल्लाह फीहा। जिसका दिल चाहता है कि उसका शुमार इस उम्मत में हो, उसे चाहिए कि वो इस उम्मत में होने की अल्लाह ने जो शर्त लगाई है वो शर्त भी पूरी करे। और वो शर्त क्या है, तअमुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर। तुम नेकी का हुक्म देते हो, बुराई से रोकते हो। और तफसीर इब्ने कसीर में है ममन लम यत्तसिफ बिज़ालिक, बड़े सख्त अल्फाज हैं, जो शख्स इस शर्त के साथ मुत्तसिफ नहीं है, दावत नहीं देता अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर नहीं करता, तो वो यहूदो नसारा जैसा है। अल्लाह अकबर। मल्लम यत्तसिफ बिज़ालिका अशबह अहल किताब अल्लज़ीन ज़म्महुमुल्लाह, जिसके अंदर ये शर्त नहीं पाई जाती। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे अल्फाज नहीं है, तफसीर इब्ने कसीर से नकल करके बता रहा हूं। फरमा रहे हैं कि जिसके अंदर ये शर्त नहीं पाई जाती वो उन यहूद और नसारा जैसे है जिनकी अल्लाह ने मुजम्मत की है। लुइन अल्लज़ीन कफरू मिन बनी इसराइल अला लिसानी दाऊद व ईसा बिन मरियम ज़ालिका बिमा असब व कानू यातदून कानू ला यतनाहून अम मुनकर फअलूहू लबिसा मा कानू यफअलून। अल्लाह कहता है लानत है बनी इसराइल पर, लानत। क्यों क्यों लानत? एक वजह यह बयान फरमाई कि वो बुराई से रोकते नहीं है, बुराई होती है मगर रोकते नहीं। और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह का कौल सुन लीजिए, अल्लाह अकबर। और उनका कौल नहीं है, उनकी रिवायत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, हजूर ने फरमाया जिस कौम में बुराई हो और वो कुदरत के बावजूद बुराई से न रोके तो अल्लाह पर लाजिम है, हाय अल्लाह, अल्लाह पर लाजिम है अन यअम्महुमुल्लाह बिल उकूबति जमीअ, कि अल्लाह उन सब पर अपना अजाब नाजिल करे और फिर वो दुआएं करें तो उनकी दुआएं कबूल ना हो। हाय अल्लाह, क्या फरमा रहे हैं कि जिस कौम में बुराई हो और वो रोकने पर कादिर हो
نہ روکے تو اللہ پر لازم ہے کہ ان سب پر عذاب نازل کر دے. یہ کہنے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی دونوں انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لی اور فرمایا اللہ اکونا سمیتہ من الحبیب سمتا. اگر میں نے یہ الفاظ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں سنے تو اللہ میرے کانوں کو بہرا کر دے, اللہ میرے کانوں کو بہرا کر دے اگر میں اپنی طرف سے گھڑ کر یہ بات کہہ رہا ہوں اور میں نے حضور سے نہیں یہ نہیں سنا. ہائے میرے اللہ. او میرے بھائیوں میری بہنوں, ایک دور تھا جب ہر مسلمان دائی تھا. وہ چرواہا تھا تو دائی تھا, اور حیرت کی بات اونٹوں کے چرانے والے بادشاہوں کو دعوت دیتے تھے. ہاں دنیا کے بڑے بڑے دانشوروں کو دعوت دیتے تھے. میرے آقا کے شاگرد ہر مسلم دائی, چرواہا تھا تو دائی, تاجر تھا تو دائی, اور حکمران تھا تو دائی, ہر شخص دین کی دعوت دینے والا تھا. اور یہ بھی اس سوال کا جواب بھی سن لیجئے, یہ سوال رہ نہ جائے. یہ سوال کیا گیا کہ ہر مسلمان دعوت دے. یاد رکھیے دعوت کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے دعوت جزئیہ خاصہ اور ایک ہے دعوت کلیہ عامہ. ایک ہے جزئی اور مخصوص دعوت, یہ ہر مسلمان پر لازم ہے, باپ پر لازم ہے, بیٹے پر لازم ہے, بیٹی پر لازم ہے, ماں پر لازم ہے, مرد عورت سب پر لازم ہے. اپنے اپنے حلقے میں اپنے گھر میں نماز کی دعوت دیں, نیکی کی دعوت دیں, برائی سے رکنے کی دعوت دیں, یہ ہم میں سے ہر ایک پر لازم ہے. اور ایک ہے دعوت کلیہ عامہ, یہ درس قرآن, یہ درس حدیث, یہ افتاء اور یہ دوسرے سلسلے, یہ صرف ان کو اجازت ہے جو کتاب و سنت کا علم رکھتے ہوں, جو نبی کی سیرت سے واقف ہوں اور جو صحابہ اکرام کی سیرت سے واقف ہوں. ہر شخص نہیں دعوت دے سکتا. یہ ایسا نہیں کہ جس نے قرآن کا ترجمہ پڑھ لیا اور اب وہ درس دینا شروع کر دے, خود بھی گمراہ ہو اور لوگوں کو بھی گمراہ کرے. لیکن جو جزئی دعوت ہے, انفرادی دعوت, مخصوص دعوت, وہ ہر ایک پر لازم ہے. آج برائی کے دعوت دینے والے بہت, برائی کی سب سے زیادہ دعوت دینے والا ہمارا میڈیا, ہمارے اخبار, ہمارے رسالے, ہمارے ٹی وی, سب سے زیادہ برائی کی دعوت دینے والے یہ. اور برائی کو پرکشش کر کے پیش کرنے والے, مجھے تو معلوم نہیں, ایک صاحب نے رات ہی بتایا اور انہوں نے کیوں بتایا وہ بھی میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. ہائے اللہ. ایک صاحب نے مجھ سے ٹیلی فون پر سوال کیا, ہائے اللہ, اور ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں. کہنے لگے بہن سے زنا ہو گیا, اب کیا کیا جائے. میں نے کہا توبہ, بار بار پوچھ رہے ہیں واقعی توبہ, کیا توبہ کے علاوہ اور کوئی کچھ راستہ. ہائے. تو رات میں نے ایک ساتھی کو سنایا کہ ابھی یوں یہاں تک نوبت پہنچ گئی, لوگ اس قسم کے سوالات اب کر رہے ہیں. تو انہوں نے ایک ٹی وی چینل کا نام لیا کہ اس میں باقاعدہ اس طرح کا ایک پروگرام آیا جس میں اشارتن کنایتن اس طرح کی بات پیش کی گئی, بھائی کا بہن سے تعلق, باپ کا بیٹی سے تعلق. برائی کا سب سے بڑا علمبردار
यहां मैं ये कह दूं, बाज उलमा ने टीवी पर दरस कुरान दरस हदीस के सिलसिले शुरू किए, मजबूर होकर ये शुरू किए, और दूसरों के इतराजात का जवाब देने के लिए भी ये सिलसिले शुरू हुए। हजरत मौलाना मोहम्मद तकी उस्मानी साहब जीद मजदूम उन्होंने, और मेरा दर्श भी शुरू हुआ है। मैं वादे तौर पर बता देना चाहता हूं, हक टीवी पर हमारा दर्श हर बुध को 10 बजे आता है और जुमेरात को फिर 7 बजे और 2 बजे। लेकिन इसके बावजूद मैं ये वजाहत कर रहा हूं, हम इसके बावजूद टीवी न घर में रखते हैं न दूसरों को इजाजत देते हैं, इसलिए कि शर गालिब है और हम अपने बच्चों को उस शर से बचा नहीं सकते, हम अपने आप को आजिज पाते हैं, 24 घंटे उनकी निगरानी नहीं कर सकते। खुली बदकारी और बेहयाई की दावत दे जा रही है। सबसे बड़ा मुआसिर दाई दावत देने वाला वो मीडिया हमारा। अरे मुसलमानों का मैं कैसे कहूं, खतीबाना जोश नहीं है, ये काम तो यहूद और नसारा का था, आज जो मुसलमानों ने करना शुरू कर दिया। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, बुराई की दावत देने वाले तो बहुत, कुछ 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 अच्छाई की दावत देने वाले भी तो हूं, नेकी की दावत देने वाले, बुराई से रोक टोक करने वाले, हम में से हर एक पर लाजिम है। ये सिर्फ आलिम मुफ्ती की जिम्मेदारी नहीं, हर ताजिर हर दुकानदार हर मुलाजिम हर मजदूर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने का दावा करते हैं, उस पर लाजिम है अपने माल अपने वक्त अपनी जान अपनी सलाहियतों में से कुछ न कुछ हिस्सा दीन की दावत और तबलीग के लिए जरूर वकफ करें। और जैसे हमारे आका को यकीन था कि ये दीन गालिब आएगा, अल्लाह की कसम हमारा यकीन आका के यकीन के बराबर तो नहीं हो सकता, लेकिन अल्लाह की कसम हमें भी यकीन है कि ये दीन गालिब आएगा। वल्लदी अरसल रसूलहु बिल हुदा बदीन हक युज़हिरहु अला दीन कुल्ली, गालिब आएगा। काश उस गलबे में हमारा भी कुछ हिस्सा हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये दरसे कुरान ये दरसे हदीस के सिलसिले, ये नाकिस सी कोशिश ये दावत और तबलीग के सिलसिले में है। कोई मुआवजा कोई लीडरी कोई शोहरत कोई सियासत वो अल्लाह जानता है, पेश नजर नहीं है, महज अल्लाह का पैगाम अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने की एक नाकस सी कोशिश है। आप भी इसमें हमारे दस्तोबाजू जरूर बने, और जो साथी ये काम कर रहे हैं फिर इसकी कैसेट तैयार करते हैं सीडी तैयार करते हैं, इसको आम कीजिए, ये आप पर लाजिम है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले में एक छोटा सा कदम, बिल्कुल छोटा सा बचगाना सा कमजोर सा कदम अल्लाह के भरोसे पर हमने ये उठाया है कि आप जामा मस्जिद तव्वाबीन का नाम तो सुनते रहते हैं, जिसकी बुनियाद अल्लाह ने रखने की तौफीक दी और अल्हम्दुलिल्लाह अब तकमील के करीब है, वहां हर अंग्रेजी महीने की पहली जुमेरात से जुमे की शाम तक 24 घंटे का हमने एक एतकाफ रखा है, एक नजम रखा है, हर अंग्रेजी महीने की पहली जुमेरात। और इस सिलसिले का पहला प्रोग्राम 3 मई को हो रहा है, इसलिए कि मई की पहली जुमेरात 3 मई को है। अभी से मर्द हजरात ये जहन में बिठा लें, ख्वातीन के लिए इंतजाम नहीं, मर्द हजरात अपने जहन में बिठा लें, मदारस के तलबा हूं ताजर पेशा साथी मुलाजिम जो भी है, महीने में एक दिन की कुर्बानी दे, 3 मई की पहली जुमेरात की शाम से जुमे की शाम तक
इंशाल्लाह हमारा ये पहला प्रोग्राम हो रहा है, उस सिलसिले में बाहर हैंडबिल भी तकसीम होंगे वो लेते जाइएगा, और फार्म भी हमने रखवाए हैं वो पुर करने होंगे जो शिरकत करना चाहते हूं। लेकिन वक्त जरूर निकालिए तज़किया के लिए, तरबियत के लिए, फहम कुरान के लिए, और कुछ वक्त अल्लाह अल्लाह के माहौल में गुजारने के लिए। मस्जिद जो बन रही थी तो हमारे साथी कहते थे कि ये मस्जिद यहां ये चीज बननी चाहिए, वो चीज बननी चाहिए, इस तरह खूबसूरत लगेगी। मैंने कहा मस्जिद खूबसूरत लगती है उस वक्त जब उस मस्जिद के अंदर दो चीजें हों, एक अल्लाह का जिक्र हो और दूसरी नबी वाली फिक्र हो। ये दो चीजें हैं मेरे भाइयों। चाहे मस्जिद आप सोनी बना दे, चांदी की बना दे और उसमें सारी आसाइशें मुहैया कर दे, अगर उसमें अल्लाह का जिक्र नहीं और नबी वाली फिक्र नहीं तो आपने मस्जिद की आबादी का हक अदा नहीं किया है। बस अल्हम्दुलिल्लाह ये सोच है वहां अल्लाह का जिक्र हो, नबी वाली फिक्र हो, तो आप हजरात इसमें जरूर शिरकत फरमाइएगा 3 मई को। अगला दरसे कुरान इंशाल्लाह इतवार 14 मई को होगा, और दूसरा ऐलान है तालबात और ख्वातीन के लिए कुरान कोर्स सेंटर बहादुराबाद में हफ्त रोजा इसराही दरसे कुरान हर पीर को 4 से 5 बजे होता है। शिरकत की दरखास्त है। रुजू इल कुरान की दावत को मुनज्जम करने और दरसे कुरान हाजा की दावत को आम करने के सिलसिले में एक इज्तिमा बुरुज हफ्ता 21 अप्रैल बाद नमाज ईशा यहीं पर होगा। सारे साथी जरूर शिरकत फरमाए। ख्वातीन दुआ के थोड़ी देर बाद हाल से बाहर आए। पिछला दरस